अगर इंसान के अंदर इंसानियत नहीं तो कुछ भी नहीं। बहुत से लोग धर्म और मज़हब देखकर लोगों की मदद करते हैं। धर्म और मज़हब देखकर लोगों की मदद ना करें, बल्कि इंसानियत के नाते लोगों की मदद करें। अल्लाह ताला आपको और नवाजेगा। ये मत देखें कि ये किस धर्म का है, ये किस मज़हब का है। अगर ज़रूरतमंद है और उसको ज़रूरत है तो उसकी ज़रूरत आप पूरी करें। बल्कि इस्लाम तो ये सिखाता है कि अगर कोई गरीब है और आप अमीर हैं तो आप उसकी मदद करें। उसके धर्म, उसके मज़हब से आपको लेना देना नहीं।